اللهم صل على محمد وآل محمد. صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. حسین علیہ السلام من الحسین صلوات اللہم صلی علی محمد و آل محمد نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری یا علی حسینیت زندہ باد یزیدیت زندہ باد مر محمد بیت محمد و واسی الحق صلوات اللہم صلی علی پروردگار ہم سب افراد کا اس فرش عذاب پہ آنا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما بانیان کی جو حاجات ہیں اور بانیان کا یہ اہتمام جو ہے پروردگار اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما آپ سب کے مرحومین کے پروردگار درجات کو مزید بلندیاں عطا فرما اپنے اپنے مرحومین کی بلندی درجات کے لیے اپنی دعاؤں کی قبولیت کے لیے اور بالخصوص ظہور امام زمانہ میں تعلیم کے لیے بآواز بلند صلوات اللہم صلی علی محمد آل محمد. طبیعت میری کچھ بہتر نہیں, موسمی بخار اور سب معاملات ہیں. عبادت کے لیے آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں, شفا کے لیے جیسے کل ذکر کیا تھا کہ قرآن بھی شفا ہے, حضرت امام حسین علیہ السلام بھی شفا ہے. تھوڑے سے میرے دوست میرے بھائی اس چیز پر اگر غور کریں, شفا اور چیز ہوتی ہے, دوا اور چیز ہوتی ہے. شفا ہر ایک کے مقدر میں نہیں آتی. جو دوا استعمال کرتا ہے, مثال کے طور پر کسی کو کوئی بیماری ہے اور وہ ڈاکٹر کے پاس جاتا ہے, وہاں سے نسخے پہ جو دوائی لکھی ہے وہ دیتا ہے, کبھی شفا ملتی ہے کبھی نہیں ملتی. مگر قرآن مجید, فرقان حمید اور ذات حضرت امام حسین علیہ السلام یہ ہمارے لیے دوا نہیں ہے, یہ ہمارے لیے شفا ہے. ممکن ہی نہیں کہ جو اپنے نفس کو پاک کر کے ان سے عہد کر کے ان کے ساتھ اپنا سلسلہ جوڑتا ہے, ممکن ہی نہیں کہ خدا اسے شفا عطا نہ کرے. ان کی ذات گرامی تو اتنی باعث برکت ہیں کہ ان سے منسوب اشیاء جو ہیں اگر انسان اس کا بھی وسیلہ قرار دے لے تو اس کو تب بھی شفا مل جاتی ہے. جس چیز کو سمجھانے کے لیے آپ سب فطرت کے واقعے سے واقف ہیں, بدن امام حسین سے مس نہیں ہوا تھا, جھولا امام حسین سے مس ہوا. اگر تو حضرت امام حسین علیہ السلام کے بدن سے مس ہوتا اور اسے شفا ملتی تو وہ شفا آج ہم تک نہ پہنچتی, کیونکہ نہ مولا موجود ہیں, ہمارے وقت کے حسین پردے غیبت میں ہیں. اب ہم جو بیمار ہیں جسمانی طور پہ روحانی طور پہ, اب شفا کیسے لیں؟ کیونکہ فطرت نے تو اگر بدن مس کیا تھا تو ہم کس کو مس کریں؟ قیامت تک کے آنے والے مومنین کے لیے باعث شفا رہا ہے اس نظریے سے کہ بدن امام حسین علیہ السلام کو نہیں مس کیا, وہ جو جھولا منسوب تھا نا مولا سے, اس سے پروردگار نے شفا دی ہے. آج علم مبارک ہمارے پاس حضرت عباس سے منسوب ہے, یہ بھی ہمارے لیے باعث شفا ہے. ذوالجناح کی شبیہ ہے, یہ بھی ہمارے لیے باعث شفا ہے.
इसी तरीके से ताजिया हो, झूला, ये तमाम चीज़ें हमारे लिए बाइस शिफा हैं। जो जो चीज़ आले मोहम्मद से मंसूब होती चली जाती है वो बाइस शिफा बनती चली जाती है। ये बेजान चीज़ें हैं, अलम मुबारक ये बेजान है लेकिन मंसूब है हज़रत अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम के अलम से, तो परवरदिगार ने इसके अंदर शिफा अता कर दी। झूला और ताजिया बेजान है मगर मंसूब है मौला के ज़ियारात के साथ, तो इनके अंदर परवरदिगार ने शिफा जो है वो रख दी। ये जो 5 फुट का 6 फुट का बदन रखने वाला जानदार अशरफुल मखलूक इंसान है, ये मौला हुसैन से कितना वाबस्ता है और इसने कितने बंदों को शिफा दी। मोमिन कितना शिफा याब है कि मोमिन से कितने बंदे शिफा याब हुए। मैं अपनी बात करूं कि मैंने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से अपने आप को ऐसा मंसूब किया है कि मैं किसी के लिए बायस शिफा बन जाऊं। हमें चाहिए कि जिस तरीके से अलम से शिफा मिलती है ना, जिस तरीके से जुलजना और ताजिये से शिफा मिलती है, जिस तरीके से जनाब अली असगर अलैहिस्सलाम के झूले में परवरदिगार ने शिफा रखी है, इसी तरीके से मोमिन को भी ऐसा ही होना चाहिए कि जहां पर मोमिन बैठा हो वहां पर कोई इखलाकी बीमारी मौजूद ना रहे। कितने वाबस्ता हैं हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम कुरान मजीद से, इंशाल्लाह आने वाले दिनों में कोशिश करूंगा। मुझे पता है कि ये जो अशरा सानी है इसमें टाइम निकालना और अपने काम को बंद करके यहाँ पर आना, लेकिन फिर भी अगर आप मोमिनीन थोड़ी सी तवज्जो दें कि टाइम पर अगर आया जाए और जिक्र यहाँ पे वक्त पे शुरू कर दिया जाए। चंद गुजारिशात होती हैं जिसकी मेहनत करके आते हैं कि आप मोमिनीन को सबक सुनाएं, आप मोमिनीन तक वो बातें पहुँचाएँ जो आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम के फरामीन सीखे हैं, सुने हैं, पढ़े हैं। तो अगर आप टाइम देंगे तो ज़्यादा खूबसूरत माहौल बनेगा, क्योंकि इन मजलिसों की जीनत आपसे है, इन मजलिसों की रौनक आप लोग हैं, इन मजलिसों का एहतमाम जितना मर्जी कोई कर ले, लेकिन जब तक आप इस फर्श अज़ाब में तशरीफ़ नहीं लेकर आते। क्यों? क्योंकि आपके कदमों की धूल हमारे लिए बायस शिफा है। परवरदिगार आप सबको सलामत रखे, आप लोगों की दुआओं को कबूल फरमाए। मुख्तसर करें ना, जनाब अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम के फजाइल कुरान में कितने हैं, अगर मुख्तसर करके देखा जाए ना तो नुक्ता बा का अक्कास अली नजर आते हैं। बिस्मिल्लाह की बाह के नुक्ते का अक्कास अली नजर आते हैं, और अगर अली को फैला दिया जाए ना तो वन्नास की सरहदों तक अली की हुकूमत है। भरा पड़ा है कुरान मजीद फजाइल इमाम हुसैन और हुसैन के बाबा से। भरा पड़ा है कुरान मजीद, सिर्फ गौर करने की बात है। अभी मेरे भाई, मेरे अजीज, मेरे मोहतरम कैसर भाई यहाँ पे आए, मुबाहला का जो है वो तलावत कर रहे थे और उन्होंने फरमाया कि सहाबा जो है वो नहीं समझ सके आले मोहम्मद की इज्जत को, असमत को, शान को, ईसाइयों ने समझ ली, नसरानों ने उन्होंने समझ ली, नजरान के ईसाइयों ने, मगर कितने बदबخت थे वो ईसाई के समझने के बाद भी माना नहीं। देख लिया कि ये वो हस्तियां हैं कि जिनको जो अगर पहाड़ को हुक्म दें वो अपनी जगह छोड़ दें। जब इतना देख चुके हो, जान चुके हो, इतनी मारफत है, क्यों इस नबी का कलमा नहीं पढ़ते? ये बदबख्ती उनके नामे आमाल में रहेगी। और सहाबा किसी ना किसी तरीके से उनसे बेहतर इसलिए कि उन्होंने जनाब सरवर कायनात के हाथ पे कलमा पढ़ा। सलावत पढ़े मोहम्मद और आले मोहम्मद पर। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद।
इज्जत करना आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम की, ये हमारी इंसानियत का मकसद नहीं, आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम की मानना मकसद है। हमने सुना बाजार में जब आले अतहार को लेकर गए हैं तो चादरें जिसने देने की कोशिश की वो भी एक ईसाई है, बहुत अजर बहुत सवाब उसको होगा, लेकिन असर तब है उसके लिए कि वो जिनको चादरें दे रहा है ना उनके फरमान पर भी अमल करे। फरमान पे अमल नहीं करेंगे कोई मामला तय नहीं पाता। आज इस मिंबर के ये मामलात बन चुके हैं कि जो इस मिंबर पे नमाज की बात करे, जो इस मिंबर पर हज और ज़कात और खुम्स की बात करे, जो इस मिंबर पे निजासत और तहारत की गुफ्तगू करे, लोग समझते हैं कि ये जिक्र हुसैन कर ही नहीं रहा। ऐसे ही है ना किबला कि जो नमाज का कहे नमाज पढ़ो, रोजा रखो, हज करो, ज़कात दो, अमर बिल मारूफ करो, नहीं अनिल मुनकर करो, वो कहते हैं ये जिक्र हुसैन तो कर ही नहीं रहा। असल में काश खुदा मुमिन की मारिफत को इतना बुलंद कर दे कि जान ले कि असल में जिक्र हुसैन यही। जंग सफीन में जब जनाब अमीर अल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहि सलाम मसरूफ जंग थे, तब एक शख्स ने आके पूछा या अली तौहीद क्या है, तो किसी ने पास से कहा कि आप पता नहीं इतना जोरदार जंग का मैदान गर्म है, ये वक्त है तौहीद का पूछने का। उस जनाब अमीर ने चुप कराया अपने साहबी को और कहा मैं लड़ ही तौहीद के लिए रहा हूं। जो अली तौहीद के लिए जंग करे यहां पे बैठ के तौहीद बताएं तो कहा जाए कि जिक्र अली नहीं। जब तक मकसद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम मिंबर से नहीं बताया जाएगा तब तक हम जिक्र हुसैन का हक अदा नहीं कर रहे। अभी इन्होंने किबला कैसर जावा साहब ने गदीर वाली हदीस भी बयान की, उस लम्हे पे जो आयत आई वो भी बयान की। आज यहां पर ये जो हदीस मुबारका गदीर है इस हदीस के सबसे ज्यादा रावी कमोबेश मुख्तलिफ रवायात के मुताबिक एक रवायत 1,24,000 सहाबा की भी मिलती है कि 1,25,000 वहां पे सहाबी मौजूद थे, सबसे ज्यादा रावी इसके। और कोई मतलब फिक्र इस हदीस के रद्द नहीं कर सकता कि ये थी या नहीं थी, ये हुआ है। मन कुन तो मौला हो फहाजा अली मौला, ये है। गड़बड़ किधर करते हैं तर्जुमे में, ट्रांसलेशन करते हुए मौला का मीनिंग जो है वो क्या है, मौला का मतलब जो है वो जनाब अली अलैहिस्सलाम क्या है, वो बहस बाद में है। पहले ये देखना है कि सरवर कायनात ने जो अपने लिए लफ्ज मौला इस्तेमाल किया है उसका क्या मतलब। अब जनाब सरवर कायनात मन कुन तो मौला, जिसका मैं मौला उसका अली मौला, पहले वाले मौला की ट्रांसलेशन कर ली जाए। पहले वाले मौला अगर सरवरे कायनात को दोस्त कहा जाए तो कौन ऐसा बा इज्जत किस्म का उम्मती है जो अपने आप को ये कह सके कि मैं जनाबे सरवरे कायनात का दोस्त हूं। हम में तो ये जरूरत नहीं कि हम उनके दोस्त कहलवाएं कि मैं रसूल खुदा का दोस्त हूं, रसूल खुदा मेरे दोस्त हैं। कई दर्जे कम हैं जनाबे इब्राहिम अलैहिस्सलाम, जनाबे सरवरे कायनात से कई मंजिलें कम। उस नबी जो नबी मंजिलत और मर्तबे में जनाबे सरवरे कायनात से कई दर्जे कम है, उसका दोस्त अगर है तो खुदा। इब्राहिम के दोस्त खुदा है ना, जो कई लेवल कई मर्तबे कई दर्जे कई शाने जनाब सरवरे कायनात से कम हो उसके दोस्त का मयार खुदा होना है। और वो जो इब्राहिम से कई दर्जे बुलंद है उसका दोस्त उस जैसा गुनहगार हो जाए, ये बात जेब नहीं देती। फिर भी
जिसने रसूल खुदा को अपना दोस्त माना है वो अली को दोस्त मानता रहे, हमने रसूल खुदा को अपना आका माना है हम अली को भी अपना आका मानते हैं। सलावत पढ़े मोहम्मद और आले मोहम्मद पर। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद आले मोहम्मद। कुरान मजीद में एक जिक्र है आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम का, वास्ता है हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का। ये जो आयत मुबाहला पढ़ी गई इसके अंदर परवरदिगार ने इरशाद फरमाया कि तुम अपने बेटों को ले आओ हम अपने बेटों को लाएंगे, तुम अपनी औरतों को ले आओ हम अपनी औरतों को, तुम अपने जैसों को ले आओ हम अपने जैसों को लेकर आएंगे। जो कुरान मजीद में सीगा इस्तेमाल हुआ है ना वो जमा का है, और माशाल्लाह आप साहिब इल्म हैं अरबी के कुलिये और कायदे और ग्रामर के लिहाज से जमा दो को नहीं कहा जाता, कम से कम तीन या तीन से ज्यादा ये जमा होते, तीन से कम होगा तो जमा का सीगा उस पर नहीं लगता। कुरान मजीद में परवरदिगार ने जमा का सीगा इस्तेमाल किया कि अगर मैं अपने जुबान में इसका तर्जमा करूं कि अपने तीन बेटे लेकर आओ, तीन बेटियां लेकर आओ और तीन नफ्स तीन अपने जैसे लेकर आओ। हजरत इमाम अली रजा अलैहिस्सलाम से अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद जब किसी ने पूछा कि मौला अगर आपको रसूल का बेटा होने की सिफ्त से बाहर कर दिया जाए तो आपके बायसे शर्फ और क्या रहेगा, आप फरमाते हैं ना हमारे जद्दे अमजद हैं जी हमारे बड़े हैं, अगर उनकी औलाद होने से हम निकाल दें आपको तो आपके लिए बायसे शर्फ क्या रहेगा। इमाम रजा फरमाते हैं हम फकत और फकत रसूल की औलाद नहीं रसूल के नफ्स भी हैं, रसूल के नफ्स भी हैं। मतलब क्या हुआ, अब किस तरीके से इस तरतीब को देखा जाए कि अगर मैं ये कहूं कि आए मुबाहला के मैदान में जनाब सरवरे कायनात ने इस जमा के सीगे को मुकम्मल किया है बेटों के हवाले से भी नफ्सों के हवाले से भी और बेटियों के हवाले से भी, तो जरा सी आप तवज्जो देंगे तो मैं बयान कर सकूंगा। सलावत पढ़े मोहम्मद और आले मोहम्मद। अल्लाह अल्लाह सल्ली अला। बेटे कितने गए, दो, इमाम हसन अलैहिस्सलाम और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम। अब आप मैं क्या कहते हैं आपका भाई हूं आपका दोस्त हूं आपका, मैं कोई सबक नहीं सुनने लगा आपसे, सिर्फ मिलके जब जिक्र करें तो परवरदिगार सबके नाम आया माल में दर्ज फरमाए। दो बेटे गए इमाम हसन अलैहिस्सलाम और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम। जनाब अली अलैहिस्सलाम के उस्ताद का नाम क्या है, जनाब अली अलैहिस्सलाम के उस्ताद का नाम क्या है, जनाब सरवरे कायनात सलामत रहे, उस्ताद बाप के दर्जे पे फायज होता है कि नहीं। फिर कितने बेटे गए, तीन, अली भी बेटे हैं हसन भी बेटे हैं हुसैन भी बेटे हैं, अब तीन नफ्स जाने हैं। इमाम रजा फरमाते हैं हम सिर्फ बेटे नहीं हम अली मोहम्मद मुस्तफ़ा के नफ्स भी हैं, अली भी रसूल जैसे हैं हुसैन भी रसूल जैसे हैं हसन भी रसूल जैसे हैं। और बेटी के मामलात में आप जानते हैं कि जब आए वो हदीसे किसा में जब चादर को फैलाया गया और परवरदिगार से जिब्राइल ने पूछा कि या अल्लाह इस चादर में कौन है, तो जो परवरदिगार ने तारुफ करवाया एक शख्सियत है जनाब सैयदा की, तीन तरह से तारुफ करवाया, इसमें इसके चादर के नीचे जहरा के बाबा हैं, जहरा के शोहर हैं, जहरा के बेटे हैं। अब मैदान मुबाहला में एक नहीं तीन गई हैं, एक नबूवत की बेटी गई है, इमामत की बीवी गई है और विलायत की माँ गई है। ये तीन तराजू जो हैं, तीन का अदद जो है जमा का अदद जो है ये जनाब सरवरे कायनात ने मुबाहले में मुकम्मल किया। इमाम अली रजा अलैहिस्सलाम का एक और फरमान जहन में आया, मैंने कहा वो भी एक सवाब की खातर आपको सुना दिया जाए। इमाम अली रजा अलैहिस्सलाम अपने मस्जिद में तशरीफ फरमा है, एक शख्स आया और उस शख्स ने सलावत पढ़े मोहम्मद और आले मोहम्मद। अल्लाहुम्मा किबला की सैयद सलाम की बाबा से बुलंद सर है,
कहा मौला मैं गरीब हूँ फकीर हूँ तो आप मुझे कुछ अनायत करें। मौला फरमाते हैं कि ज़ाहरी तौर पे तो भी हमारे पास कुछ ऐसा देने को मौजूद नहीं है। एक अंगूर का दाना तोड़ के मौला ने उसके हाथ पे रखा तो कहने लगा मौला मैं तो आपसे कुछ पैसे लेने के लिए आया था, घर में फाके हैं, आप एक दाना अंगूर का दे रहे हैं, इससे तो मेरा पेट नहीं भरेगा, घर क्या लेके जाऊं। अभी ये गुफ्तगू कर रहा था एक शख्स और आता है, मौला को सलाम करता है, कहा मौला मैं आपकी ज़ियारत के लिए आया था। मौला ने एक अंगूर का दाना उसके हाथ में रखा तो ये बंदा कहता है मौला आपका इतना शुक्रगुजार हूँ कि इतनी बड़ी नेमत से मुझे नवाजा कि आपके हाथ से मुझे तबर्रुक मिल गया, मैं घर जाऊँगा इसको पानी में डालूंगा, पानी में इसको घोल के पूरे घर वालों को पिलाऊंगा। मौला ने पूरा अंगूर का खोशा जो था उसके हाथ में रख दिया। कहा मौला बहुत शुक्रिया, बहुत करम, बहुत मेहरबानी, आपने इतना बड़ा मुझे इनाम अता कर दिया। मौला ने अंगूरों वाला तश्त उसको पकड़ा दिया। जब अंगूरों वाला तश्त उसको पकड़ाया ना तो कहने लगा मौला मैं आपका ममनून हूँ, आपका मशकूर हूँ, मैं शुक्रिया अदा करता हूँ आपका कि आपने मुझ नाचीज को इतना काबिल समझा। तो उस वक्त मौला फरमाते हैं कि ये जिस दरख्त जिस बेल के जिस जगह के ये अंगूर हैं वो भी इसके नाम कर दो। इसने फिर शुक्रिया मौला का अदा किया। मौला फरमाते हैं कि ये जिस बाग के अंगूर हैं वो भी इसके नाम कर दो। अब वो जो पहला बैठा हुआ था वो कहने लगा मौला मैंने गुर्बत बताई थी आपको, आपने एक अंगूर का दाना दे दिया और उसके नाम आपने बाग लगा दिया। मौला फरमाते हैं कि मैंने सुन्नत परवरदिगार पे अमल किया है, जो जिस चीज का शुक्र अदा करता है खुदा उसमें इजाफा कर देता है। सलावत पढ़े मोहम्मद और आले मोहम्मद। आप सुनते हैं करबला के मैदान में हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की यतीमा जिसके दामन में आग भी लगी, जिसके दूर भी खींचे गए, जिसने तमाचे भी खाए, शिमर तमाचे मारता था बीबी के मुंह पे। किसी ने उस बदबख्त से पूछा कि तूने बड़ा जुल्म किया है करबला में, कोई चीज ऐसी कि भी तू जुल्म के हिसाब से सोचता हो कि तू सही तरीके से कर नहीं सका। तो इस बदबख्त ने जो जुमला बोला ना, कहता है कि मैं जब बच्ची के मुंह पे तमाचा मारता था ना तो मेरा दिल चाहता था कि एक और मारूं मगर बच्ची गिर पड़ती थी। ये बीबी जब बाजारों के जख्म सहकर दरबारों के जख्म सहकर जिंदान में पहुंची है ना, सब मैंने छोड़ दिया किबला के लिए, बस खत्म करता हूं। वो वक्त भी आया कि बाबा का सर मिला, बाबा के सर पे सर रख के ऐसे सोई कि अली जैनुलाबिदीन जगाते रहे, सकीना फिर नहीं उठी। गुसाला आई गुसल देने के लिए, जब गुसल देना शुरू किया ना तो कैदियों से आके पूछती है इस बच्ची के वारिस कौन है। जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा फरमाती हैं कि मैं इस बच्ची की वारिस हूँ, क्या हुआ? तो वो साला जो गुस्ल दे रही थी कहती है मैंने पूछना था इस बच्ची को बीमारी क्या थी। बीबी फरमाती है क्यों क्या हुआ, तुझे कैसे पता लगा कि ये बीमार है? कहा कि इसका पूरा बदन नील से भरा हुआ है, इसको कौन सी बीमारी है जिसकी वजह से इसके पूरे जिस्म पे नील के दाग पड़े हुए हैं? बीबी फरमाती है इसे बीमारी कोई भी नहीं है, इसको दरबारों के और बाजारों के जख्म है जिसकी वजह से बीबी को नील पड़े हुए हैं। अल्लाह लानत अल्लाह अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद।